हेलो एवरीवन, आज हमारे पास है RMS हर्मेस टी ऑडियोमीटर। आज हम करेंगे इसको अनबॉक्स और देखेंगे मशीन के साथ हमें क्या क्या एसेसरीज रिसीव होती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये मशीन किस काम आती है। RMS हर्मेस डी ऑडियोमीटर एक डायग्नोस्टिक ऑडियोमीटर है जिसका यूज हीयरिंग टेस्ट करने के लिए किया जाता है। इससे हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री, बोन कंडक्शन, एयर कंडक्शन और पेशेंट का हेयरिंग लेवल एक्यूरेटली चेक कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। मशीन एक काफी प्रीमियम से कैरी बैग में आती है, इसे हम ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले मशीन ओपन करते ही हमें इसमें मिल जाता है यूजर मैनुअल। इस मैनुअल में मशीन के मेंटेनेंस और ऑपरेशन की कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी गई होती है। अब इसको रखते हैं साइड में और नेक्स्ट आता है हमारा हेडफोन। इसको कर लेते हैं ओपन, देख लेते हैं इसको। ये हेडफोन एयर कंडक्शन टेस्ट के लिए यूज किए जाते हैं और पेशेंट के दोनों कानों की हियरिंग चेक करने के लिए मदद करते हैं। इसको रखते हैं साइड में और नेक्स्ट हमें इसमें मिल जाता है पेशेंट रिस्पॉन्स स्विच। टेस्ट के दौरान जब पेशेंट को साउंड सुनाई देती है तो पेशेंट इस स्विच को प्रेस करता है, जिससे ऑडियोलॉजिस्ट को एक्यूरेट रिस्पांस मिलता है। नेक्स्ट हमें इसमें मिल जाता है बोन वाइब्रेटर। बोन वाइब्रेटर का यूज बोन कंडक्शन टेस्ट के लिए किया जाता है, जिससे हम ईयर के इनर पाथवे की हियरिंग चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें इसमें मिल जाता है पावर केबल। इसको ओपन कर लेते हैं। ये मशीन को पावर सप्लाई प्रोवाइड करता है। इसके साथ ही हमें एक और केबल मिल जाती है। ये केबल USB टाइप A टू टाइप B होती है। इस केबल से आप मशीन को कंप्यूटर या लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हो। साथ ही हियरिंग टेस्ट का डेटा ट्रांसफर करने के लिए यूज कर सकते हो या फिर रिपोर्ट को प्रिंट करने के लिए यूज कर सकते हो। अब इसको रखते हैं साइड में और अब आ जाती है हमारी मेन यूनिट। ये मशीन का मेन कंट्रोल पैनल है जहां से सारे हियरिंग टेस्ट ऑपरेट किए जाते हैं। बैक साइड में इसके कुछ पोर्ट्स दिए गए हैं, देखते हैं। सबसे पहले इसमें मिल जाता है हमें ग्रीन कलर का ऑन ऑफ का बटन, जिससे मशीन को ऑन और ऑफ किया जाता है। नेक्स्ट हमें मिल जाता है एक फ्यूज का पोर्ट। ये हमारा पावर पोर्ट है। यहाँ पे आपको 3 पोर्ट्स दिए गए हैं। एक पोर्ट होता है आपका लेफ्ट ईयर के लिए, सेकंड होता है आपका राइट ईयर के लिए और ये पोर्ट होता है आपका बोन के लिए। ये हमारा पेशेंट रिस्पॉन्स पोर्ट है। इसके नीचे हमें USB टाइप B पोर्ट मिल जाता है। तो ये थी RMS हर्मेस डी ऑडियोमीटर की अनबॉक्सिंग। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी।